everyone. Today we will be learning about models of corporate governance and we will discuss Anglo-American model here. I am Madhu Verma and welcome you all at my YouTube channel Learning Academy, where learning and education is imparted in an easy way. If you are new to my channel, please subscribe it and press the bell icon for the new video updates. So let's start discussing the topic corporate governance models and structure. In the earlier videos on corporate governance, we discussed the meaning and concept of corporate governance, what are the principles of corporate governance, what is the concept of good corporate governance and challenges to good governance. So after having understanding of all these aspects of corporate governance, the crux of corporate governance is combined and presented in the form of models, which we will discuss here. Corporate governance means the practices, rules and policies, etc., which govern an enterprise and its functioning. Corporate governance describes how an enterprise is directed and controlled. Corporate governance kya hai? Corporate governance ka meaning hai practices, rules ya policies jo ki kisi bhi enterprise ki functioning ko govern karti hain, jiske dwara kisi bhi enterprise ki activities ko direct aur control kiya ja sakta hai. That is called corporate governance. So this was all about introduction to corporate governance. Now after learning what exactly corporate governance is, we will have a look at the models of corporate governance. Corporate governance systems vary around the world. This is because in some cases, corporate governance focuses on link between a shareholder and a company. Some on formal board structures and board practices, and yet others on social responsibilities of corporations. There is no one model of corporate governance which is universally acceptable, as each model has its own advantages and disadvantages. कॉर्पोरेट गवर्नेंस सिस्टम वर्ल्ड के डिफरेंट कॉर्नर्स में वेरी करता है. एक सेम कॉर्पोरेट गवर्नेंस सिस्टम किसी भी कंट्री में नहीं पाया जाता. इसका रीज़न है बिकॉज कुछ केसेस में कॉर्पोरेट गवर्नेंस सिस्टम फोकस करता है शेयर होल्डर्स और कंपनी के बीच में एक लिंक एस्टेब्लिश करने में. कहीं पर फॉर्मल बोर्ड स्ट्रक्चर्स और बोर्ड प्रैक्टिसेस पर ज़्यादा फोकस किया जाता है. और कुछ केसेस में कॉर्पोरेशंस की सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या हैं उन पर फोकस किया जाता है कॉर्पोरेट गवर्नेंस सिस्टम को फॉर्मुलेट करते समय. तो यहाँ पर कोई भी एक सिंगल मॉडल नहीं है कॉर्पोरेट गवर्नेंस का जो कि यूनिवर्सली हर एक जगह पर एक्सेप्टेबल हो, बिकॉज हर एक मॉडल की अपनी कुछ एडवांटेजेस हैं और डिसएडवांटेजेस हैं. So these models has been guiding the most of the corporations or the organizations' corporate governance structure, and these models are adopted by most of the top countries. So these models are Anglo-American model, German model, Japanese model and Indian model. These are the four main models which are adopted by the top countries of the world. And each of these models have different characteristics or factors upon which it is based. And these factors are, we will discuss different factors while discussing these models. Like the first one is the introduction. What is this model about? Key players in the organization means organization mein key players kaun se honge jo ki corporate governance mein ek role play karte hain. What will be the share ownership pattern? Share ownership pattern क्या होगा organization में? Board composition क्या होगा? Board में कौन कौन से members होंगे? What will be the composition of board? Regulatory framework क्या adopt किया जाएगा organization में corporate governance की activities को govern करने के लिए? Disclosure requirements क्या होंगी? That was the main principle of corporate governance. What are the disclosure requirements in the organization? Shareholders की approval किस तरह के matters पे चाहिए, and the interaction among players means जो players हैं उनके बीच में interaction कितना होगा, किस तरह से किया जाएगा, क्या system adopt किया जाएगा. So based upon these factors and aspects, we will study these models. So in the next slide, we will discuss the Anglo-American model in detail based upon these factors. First of all, we will discuss the basic structure of Anglo-US model of corporate structure.
What is the basic structure of this model? We will understand with the help of this diagram. This is a company, and in the company there are the shareholders. Shareholders kaun hain? Shareholders who own the shares in the company, jinhone company ke shares acquire kiye hain, they are the owners of the business. And second stake kiska hai? Creditors. Creditors who have given their money to the company or the corporation, or and they are having the lien on the assets of the company. Lien on the assets of the company means agar company shareholders creditors ki money ko pay back nahi kar pati, tab creditors company ki assets ko acquire kar sakte hain. Company ki property ke upar unka adhikar hai, usko sale karke vah apna debt realize kar sakte hain, apni payment le sakte hain. So shareholders are the owners because they own the shares, and creditors have a lien in the company. Now there are some other stakeholders also. Other stakeholders means the customers, employees, the government, means where sabhi persons jinka business mein stake hai, business mein interest hai. Those are stakeholders hold the stake in the business organizations, and they are also concerned about that organization. Now the shareholders do not directly participate in the management of the company, so they elect board of directors. And in the US model, the board of directors are also called the supervisors. In US, board of directors are elected by shareholders, and they are often equal to the supervisory board, because they supervises the activities of the organization. We have organization ki activities ko supervise karte hain, isliye unko supervisory board members bhi kaha jata hai. Now the board of directors appoints and supervises officers who are the managers of the business. Yahan par board of directors kisko supervise karte hain? Managers ko, kyunki business ke officers hain, and these officers directly manage the activities of the business. So this is the basic structure of corporate governance in this model. And these activities are regulated by a regulatory legal system. There is a legal system in the organization. Ek regulatory or legal system hai jisme sabhi rules, practices or norms specify kiye jaate hain. Jis regulatory system ke upar based hi jo managers, board of directors business ki activities रेगुलेट करते हैं, मैनेज करते हैं. दिस रेगुलेटरी एंड लीगल सिस्टम मॉनिटर्स एंड रेगुलेट्स द बिजनेस एक्टिविटी. नाउ वी विल डिस्कस द इंट्रोडक्शन टू एंग्लो यूएस मॉडल. दिस मॉडल इज ऑल्सो कॉल्ड एज एंग्लो सैक्सन मॉडल. द एंग्लो यूएस मॉडल गवर्न्स कॉर्पोरेशंस इन द यूके, यूएस, Australia, Canada, New Zealand and several other countries. Anglo-US model kahan kahan par corporations ko govern karta hai, kaun kaun si countries mein yeh model adopt kiya jata hai? UK mein, US, Australia, Canada, New Zealand aur iske alawa aur bhi kuch countries hain jahan par yeh model adopt kiya jata hai. This model is characterized by share ownership of individual and institutional investors. A well-developed legal framework defining the rights and responsibilities of the three key players, namely management, directors and shareholders. इस मॉडल की एक करैक्टरिस्टिक है कि यहाँ पर जो शेयर ओनरशिप है किसके पास होती है, मीन्स हु आर द शेयर होल्डर्स ऑफ द बिजनेस. एक तो इंडिविजुअल शेयर होल्डर्स होते हैं, साथ ही इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स होते हैं, जैसे कि बैंक्स, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, वह भी बिजनेस में शेयर्स, बिजनेस के शेयर्स में मनी इन्वेस्ट करते हैं, बिजनेस को अपनी कैपिटल प्रोवाइड करते हैं. तो यहाँ पर शेयर ओनरशिप इंडिविजुअल और इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की होती है. तो यहाँ पर एक लीगल फ्रेमवर्क डिफाइन किया जाता है, डेवलप किया जाता है. वह लीगल फ्रेमवर्क क्या प्रोवाइड करता है? सभी की प्लेयर्स के, यहाँ पर थ्री की प्लेयर्स हैं, मैनेजमेंट, डायरेक्टर्स और शेयर होल्डर्स, जो कि बिजनेस को गवर्न करते हैं. इन तीनों की प्लेयर्स के राइट्स क्या होंगे और उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होंगी, उस लीगल फ्रेमवर्क में यह सभी डिफाइन कर दिया जाता है. हियर वी विल डिस्कस द व्हाट आर द की प्लेयर्स इन दिस मॉडल. इन एंग्लो यूएस मॉडल थ्री मेजर की प्लेयर्स आर मैनेजमेंट,
directors and shareholders. They form what is commonly referred to as the corporate governance triangle. यहाँ पर three major key players हैं. कौन-कौन हैं? Management, management who manages the business operations, directors who are elected by the shareholders, and shareholders who owns the shares in the company, जो कि business में money invest करते हैं. और वह shareholders institutional investors भी हो सकते हैं और दूसरे individual shareholders भी. तो यहाँ पर ये three major key players हैं और ये जब commonly इसको हम कहा जाता है corporate governance triangle. What is corporate governance triangle? तो Anglo-US model has three major key players. The first one is management, second is shareholders, and is board of directors. Next is share ownership pattern. What is the share ownership pattern in Anglo-US model? The share ownership pattern of US corporations is given. In 1981, what was the share ownership pattern? Because we have already discussed that the shares are owned by two persons, individual shareholders and institutional shareholders. So in 1981, the institutional investor share was 53.3% and individual shares were 38%. In 1990, institutional investor share was 61% and individual share was 21%. So there is an increase in the share ownership of institutional investors. In previous time it was 53.3% and in 1990 later on it was 61%. So the increase in ownership by institutions has resulted in their increasing influence. Because institutional investors ka share yahan par increase hua hai, to uski wajah se jo unka influence hai business mein wah bhi increase hua hai. In this turn, this has triggered regulatory changes designed to facilitate their interest and interaction in the corporate governance process. So, yahan par jab ownership pattern change hua hai, uski wajah se kuch regulatory changes ko bhi usne trigger out kiya hai, jiski wajah se kuch regulations mein changes kiye gaye hain. वह क्यों किए गए? बिकॉज वहाँ पर उनका इंटरेस्ट चेंज हुआ है और यहाँ पर कॉरपोरेट गवर्नेंस प्रोसेस में इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स का शेयर इंक्रीज होने से उनका इंटरेस्ट चेंज हुआ है. दूसरा, उनका जो इंटरेक्शन है इस प्रोसेस में, कॉरपोरेट गवर्नेंस प्रोसेस में, दैट हैज ऑल्सो चेंज. तो यहाँ पर रेगुलेटरी चेंजेस किए गए हैं. नेक्स्ट इज बोर्ड कॉम्पोजिशन. वट इज द कॉम्पोजिशन ऑफ बोर्ड इन दिस मॉडल? कॉम्पोजिशन ऑफ बोर्ड मीन्स बोर्ड में कौन कौन से मेंबर्स होंगे, किस किस तरह के मेंबर्स इंक्लूडेड होंगे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में. तो एंग्लो यूएस मॉडल इंक्लूड्स बोथ इनसाइडर्स एंड आउटसाइडर्स. एंड इनसाइडर इज अ पर्सन हु इज आइदर एम्प्लॉयड बाय द कॉरपोरेशन, एन एग्जीक्यूटिव, मैनेजर और एम्प्लॉय. इनसाइडर वह पर्सन है जो कि कॉरपोरेशन के द्वारा एम्प्लॉय किया गया है, मीन्स वह कॉरपोरेशन में पहले से ही काम करता है. वह कॉरपोरेशन का कोई एग्जीक्यूटिव मेंबर हो सकता है, मैनेजर हो सकता है या एम्प्लॉय. एंड आउटसाइडर इज द पर्सन और इंस्टीट्यूशन विच हैज नो डायरेक्ट रिलेशनशिप विद द कॉरपोरेशन और कॉरपोरेट मैनेजमेंट. और आउटसाइडर वह पर्सन है जिसका इंस्टीट्यूशन के साथ कोई डायरेक्ट रिलेशनशिप नहीं है, वह ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉयड नहीं है, लेकिन वह बोर्ड का मेंबर है. So many boards of UK companies have a majority of inside directors. In 1992, only 42% of all directors were outsiders and 9% of the largest UK companies had no outside directors at all. So UK companies mein jo majority of the directors the, वहां पर किसका शेयर था? 1992 में सिर्फ 42% टोटल डायरेक्टर्स में थे जो आउटसाइडर्स थे, और जो 9% लार्जेस्ट यूके कंपनीज के डायरेक्टर थे उसमें कोई भी आउटसाइड डायरेक्टर नहीं था. नेक्स्ट इज द रेगुलेटरी फ्रेमवर्क. व्हाट इज द रेगुलेटरी फ्रेमवर्क इन दिस मॉडल? रेगुलेटरी फ्रेमवर्क मीन्स द सिस्टम ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशंस. किस तरह का रेगुलेटरी फ्रेमवर्क अडॉप्ट किया जाता है? इन द यूके एंड यूएस a wide range of laws and regulatory codes define relationship among management, directors and shareholders. As we have already discussed ki
इस मॉडल में एक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क प्रस्क्राइब किया जाता है। रेगुलेटरी फ्रेमवर्क क्या डिफाइन करता है कि जो थ्री मेजर की प्लेयर्स हैं इसमें, थ्री मेजर की प्लेयर्स हैं मैनेजमेंट, डायरेक्टर्स और शेयर होल्डर्स, उनके राइट्स क्या होंगे और क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होंगे। उन राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बेसिस पे ही उनके बीच का जो रिलेशनशिप है वह डिफाइन किया जाता है। तो यूके और यूएसए में यह मॉडल एप्लीकेबल है। तो यहाँ पर बहुत सारे लॉज और रेगुलेटरी कोड्स हैं जो इन तीनों मेजर थ्री प्लेयर्स के बीच में रिलेशनशिप को डिफाइन करते हैं, जिसके बेसिस पे उनके रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज को फिक्स किया जा सकता है। तो व्हाट इज दिस रेगुलेटरी फ्रेमवर्क इन यूएस? द फेडरल एजेंसी द सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन दैट रेगुलेट्स देयर रिलेशनशिप। तो सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन रेगुलेट्स द सिक्योरिटीज इंडस्ट्री। यहाँ पर सिक्योरिटी इंडस्ट्री को यह रेगुलेट करता है, जो भी स्टॉक मार्केट है इसके जितने भी रूल्स रेगुलेशंस हैं दैट आर फॉर्मुलेटेड बाय सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन। एंड इट एस्टेब्लिशेस डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स फॉर द कॉरपोरेशंस एंड रेगुलेट्स कम्युनिकेशन बिटवीन कॉरपोरेशंस एंड शेयर होल्डर्स एज वेल एज अमंग स्टेक होल्डर्स। तो यहाँ पर सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन के द्वारा ही कॉरपोरेशंस के लिए क्या क्या डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स होंगी। डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स क्या होती है कि कॉरपोरेशन ने जो भी अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर किए हैं या फिर जो जो एक्टिविटीज बिजनेस में बिजनेस ऑपरेशंस को परफॉर्म करने के लिए की जा रही हैं वह सभी डिस्क्लोज की जाएं सभी स्टेक होल्डर्स को जिनका बिजनेस में स्टेक है, चाहे वह बिजनेस के शेयर होल्डर्स हैं या फिर अदर स्टेक होल्डर्स हैं हु हैव एन इंटरेस्ट इन द बिजनेस। तो क्या डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स हैं, यह भी सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन के द्वारा प्रेस्क्राइब की जाती हैं। दूसरा, जो कॉरपोरेशंस और शेयर होल्डर्स हैं, साथ ही जो दूसरे स्टेक होल्डर्स हैं जैसे कि कस्टमर, सप्लायर्स, गवर्नमेंट, सोसाइटी, उनके बीच में एक कम्युनिकेशन कैसे एस्टेब्लिश किया जाएगा उसको भी रेगुलेट किया जाता है सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन के द्वारा, जिसके ऊपर बेस्ड कॉरपोरेट गवर्नेंस सिस्टम एक ऑर्गेनाइजेशन में जो रूल्स पॉलिसीज या प्रोसीजर्स अडॉप्ट किए जाएंगे दैट विल बी बेस्ड अपॉन दिस सिस्टम। नेक्स्ट इज द डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स। व्हाट आर द डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स इन एंग्लो यूएस मॉडल? एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस, दिस इज द मेन प्रिंसिपल ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस टू डिस्क्लोज एवरीथिंग टू एवरी स्टेक होल्डर। स्टेक होल्डर्स जिनका बिजनेस में इंटरेस्ट है उनको सभी चीज़ें जो कि जिसमें उनका इंटरेस्ट हो सकता है या फिर उनसे कंसर्न हो सकती हैं वह उनको डिस्क्लोज करना। जैसे कि शेयर होल्डर्स ने मनी इन्वेस्ट की है तो उनका राइट है कि वह जाने कि बिजनेस फाइनेंशियली किस तरह की बिजनेस ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा है, इसके लिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रेजेंट की जाती है। तो इन कंपेरिजन विद अदर कैपिटल मार्केट द US हैज़ द मोस्ट कम्प्रिहेंसिव डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स एंड कम्प्लेक्स वेल रेगुलेटेड सिस्टम फॉर शेयर होल्डर कम्युनिकेशन। डिस्क्लोजर इसलिए किया जाता है ताकि ट्रांसपेरेंसी मेंटेन रहे, ट्रांसपेरेंसी की शेयर होल्डर्स यह जान सकें कि बिजनेस में एक्चुअल में क्या किया जा रहा है, जो प्रॉफिट शो किए जा रहे हैं क्या वह सही किए जा रहे हैं। तो यहाँ पर क्या डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स हैं इस मॉडल में दूसरे कैपिटल मार्केट्स के कंपैरिजन में? यूएस का जो डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स का सिस्टम है वो सबसे ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव है, जिसमें हर एक एस्पेक्ट को इंक्लूड किया जाता है और एक कम्प्लेक्स वेल रेगुलेटेड सिस्टम है शेयर होल्डर्स के कम्युनिकेशन के लिए, जिसके द्वारा शेयर होल्डर्स कॉरपोरेशन से कम्युनिकेट कर सकते हैं और हर एक इंफॉर्मेशन जो कि उनको चाहिए वह कॉरपोरेशन से ले सकते हैं। सम ऑफ द डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स आर, तो क्या क्या डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स हैं? फर्स्ट वन इज कॉरपोरेट फाइनेंशियल डाटा क्वार्टरली बेसिस इन यूएसए। यूएस में क्वार्टरली बेसिस पे जो भी कॉरपोरेट फाइनेंशियल डाटा है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं, वह शेयर होल्डर्स को डिस्क्लोज की जाती हैं। ब्रेकडाउन ऑफ कॉरपोरेशंस कैपिटल स्ट्रक्चर, एक कॉरपोरेशन का कैपिटल स्ट्रक्चर क्या होगा, कितना उसमें डेट है, कितना इक्विटी है, मीन्स डिफरेंट सोर्सेज ऑफ कैपिटल है, उसका क्या क्या प्रपोर्शन है, उसका पूरा ब्रेकडाउन कॉरपोरेशन का प्रेजेंट किया जाता है शेयर होल्डर्स को। सब्सटेंशियल बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन ऑन ईच नॉमिनी टू द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, जो भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के नॉमिनीज हैं उनकी कंप्लीट बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को प्रोवाइड की जाती है, लाइक व्हाट इज द नेम, ऑक्यूपेशन एंड व्हाट इज हिज रिलेशनशिप विद द कंपनी, व्हाट इज द ओनरशिप ऑफ स्टॉक इन द कॉरपोरेशन।
तो हर एक नॉमिनी की जो इंफॉर्मेशन है वह बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को प्रोवाइड की जाती है, उनकी बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन. ऑल स्टेक शेयर होल्डर्स होल्डिंग मोर देन 5% ऑफ द कॉरपोरेशन टोटल शेयर मार्केट, यह भी प्रोवाइड किया जाता है कि कंपनी में कौन कौन से ऐसे शेयर होल्डर्स हैं जिनके पास टोटल शेयर मार्केट का 5% से ज़्यादा स्टेक है, उनके पास 5% से ज़्यादा वह होल्ड करते हैं, उनकी इंफॉर्मेशन भी डिस्क्लोज की जाती है. इंफॉर्मेशन ऑन प्रपोज्ड मर्जर्स एंड रिस्ट्रक्चरिंग, अगर एक कॉरपोरेशन मर्ज होने जा रही है दूसरी कॉरपोरेशन के साथ या रिस्ट्रक्चरिंग की जा रही है तो उसकी इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज करना. प्रपोज्ड अमेंडमेंट टू द आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन, आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन कंपनी के इन कॉरपोरेशन के समय प्रिपेयर किए जाते हैं, तो अगर उसमें कोई भी अमेंडमेंट की जा रही है, कोई चेंज प्रपोज कर रही है कंपनी, तो उसको डिस्क्लोज करना. एंड द नेम्स ऑफ इंडिविजुअल्स एंड और कंपनी इज प्रपोज्ड एज ऑडिटर्स, कंपनी जिन भी इंडिविजुअल्स को या फिर किसी कंपनी को एज एन ऑडिटर अगर अपॉइंट करना चाहती है, उसका नेम प्रपोज किया जा रहा है, तो उसको भी कंपनी को डिस्क्लोज करना असेंशियल है. सो दीज आर द डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स इन एंग्लो यूएस मॉडल. हियर वी विल डिस्कस कॉर्पोरेट एक्शंस रिक्वायरिंग शेयर होल्डर्स अप्रूवल. व्हाट आर द कॉर्पोरेट एक्शंस जिसके लिए शेयर होल्डर्स की अप्रूवल चाहिए? यहाँ पर दो तरह के कॉर्पोरेट एक्शंस होते हैं, रूटीन एंड नॉन रूटीन एक्शंस. सो द टू रूटीन कॉर्पोरेट एक्शंस रिक्वायरिंग शेयर होल्डर्स अप्रूवल अंडर द एंग्लो यूएस मॉडल आर इलेक्शंस ऑफ डायरेक्टर्स एंड अपॉइंटमेंट ऑफ ऑडिटर्स. ये कुछ रूटीन एक्टिविटीज हैं बिकॉज कंपनी को जनरली हर साल कुछ डायरेक्टर्स की अपॉइंटमेंट करनी है, इलेक्शंस करनी है, या फिर जो ऑडिटर्स अपॉइंट किए जाते हैं एट द एंड ऑफ द ईयर जब अकाउंट्स को ऑडिट करना होता है, उनकी अपॉइंटमेंट करने के लिए शेयर होल्डर्स की अप्रूवल चाहिए. तो ये टू रूटीन एक्शंस है जिसके लिए शेयर होल्डर्स की अप्रूवल चाहिए एंग्लो यूएस मॉडल में. एंड दे आर सम नॉन रूटीन एक्शंस ऑल्सो, द नॉन रूटीन कॉर्पोरेट एक्शंस विच ऑल्सो रिक्वायर शेयर होल्डर्स अप्रूवल इंक्लूड द एस्टेब्लिशमेंट और अमेंडमेंट ऑफ स्टॉक ऑप्शन प्लान. अगर कोई स्टॉक ऑप्शन प्लान है, शेयर इशू करने हैं, तो उस स्टॉक ऑप्शन प्लान को नए तरीके से अगर एस्टेब्लिश किया जा रहा है या फिर जो हमारा पहले से एस्टेब्लिश स्टॉक ऑप्शन प्लान है उसमें कोई अमेंडमेंट की जा रही है, चेंज किया जा रहा है, वह भी एक ऐसा एक्शन है जिसके लिए शेयर होल्डर्स की अप्रूवल असेंशियल है. एंड मर्जर्स एंड टेक ओवर्स, बिकॉज मर्जर टेक ओवर्स भी हमारा नॉन रूटीन कॉर्पोरेट एक्शन ही होता है. जनरली कंपनी रूटीन में मर्जर्स या टेक ओवर्स नहीं करते दूसरी कॉरपोरेशन के साथ, तो अगर कॉरपोरेशन कोई भी मर्जर या टेक ओवर करने जा रही है के लिए उनको रिक्वायर्ड है कि वे शेयर होल्डर्स की अप्रूवल लें. रिस्ट्रक्चरिंग दैट ऑल्सो रिक्वायर द अप्रूवल ऑफ शेयर होल्डर्स. अमेंडमेंट ऑफ द आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन, जो आर्टिकल्स ऑफ इनकॉर्पोरेशन एट द टाइम ऑफ इनकॉर्पोरेशन प्रिपेयर किए गए थे उसमें कोई भी अमेंडमेंट या चेंज किया जा रहा है, देन कॉरपोरेशन रिक्वायर द अप्रूवल ऑफ शेयर होल्डर्स. So there is one important distinction between the US and the UK. In the US, the shareholders do not have the right to vote on the dividend proposed by the board of directors. In UK, the shareholders do vote on the dividend proposal. यहाँ पर एक distinction है because यह model US और UK दोनों जगह पर applicable है. तो यहाँ पर distinction क्या है? US में shareholders को जो भी डिविडेंड प्रपोज किया गया बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा उस पर वोटिंग करने का राइट नहीं है, बट यूके में शेयर होल्डर्स वोट करते हैं जो डिविडेंड प्रपोज किया जाता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा. दिस इज द मेन डिस्टिंक्शन बिटवीन. नेक्स्ट इज इंटरेक्शन अमंग प्लेयर्स. एंग्लो यूएस मॉडल एस्टेब्लिशेज अ कॉम्प्लेक्स वेल रेगुलेटेड सिस्टम फॉर कम्युनिकेशन and interaction between shareholders and corporation. Interaction among players, as we have already discussed, there are three major players in this model: management, directors and the shareholders. So Anglo-US model a complex or well-regulated system establish karta hai jiske dwara shareholders aur corporations ke beech mein communication or interaction ho sakta hai. A wide range of regulatory and independent organizations play an important role in corporate.
Shareholders may exercise their voting rights without attending the annual general meeting in person. तो यहाँ पर एंग्लो यूएस मॉडल में रेगुलेटरी और इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं कॉर्पोरेट गवर्नेंस में, और शेयर होल्डर्स अपना वोटिंग राइट भी एक्सरसाइज कर सकते हैं अगर वह एनुअल जनरल मीटिंग को फिजिकली प्रेजेंट होकर अटेंड ना कर पाए, तब भी वह अपने वोटिंग राइट को एक्सरसाइज कर सकते हैं। तो जितने भी रजिस्टर्ड शेयर होल्डर्स हैं उनको ये राइट है कि उनको मेल पर यह मैसेज कंपनी के द्वारा डिलीवर किया जाता है कि अगर कोई भी कंपनी की प्रपोज मीटिंग है जिसमें कि कोई प्रपोजल रखा जा रहा है और उसको पास किया जाना है, तो उसकी रिलेटेड इंफॉर्मेशन, एजेंडा ऑफ द मीटिंग क्या है, वह उनको मेल की जाएगी, कॉरपोरेशन की एनुअल रिपोर्ट उनको मेल की जाएगी, और साथ में एक वोटिंग कार्ड इशू किया जाता है, मेल किया जाता है। तो शेयर होल्डर्स बाय प्रॉक्सी वोट कर सकते हैं। वह क्या करते हैं, वोटिंग कार्ड पे जितनी भी डिटेल्स है उसको कंप्लीट करते हैं और बाय द मेल कॉरपोरेशन को वह रिटर्न कर दिया जाता है। जब वोटिंग कार्ड को बाय मेल शेयर होल्डर्स के द्वारा रिटर्न किया जाता है कॉरपोरेशन को, तो शेयर होल्डर्स बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के चेयरमैन को ऑथराइज कर देते हैं कि वह उनके बिहाफ पे एज प्रॉक्सी काम कर सकते हैं और उनकी वोट को कास्ट कर सकते हैं। जो भी वोटिंग कार्ड पर इंडिकेट की गई है वह वोट किसके द्वारा कास्ट की सकती है, चेयरमैन के द्वारा, बिकॉज शेयर होल्डर्स ने उनको ऑथराइज कर दिया है। तो इन द एंग्लो यूएस मॉडल अ वाइड रेंज ऑफ इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स एंड फाइनेंशियल स्पेशलिस्ट मॉनिटर अ कॉरपोरेशंस परफॉर्मेंस एंड कॉरपोरेट गवर्नेंस। तो दिस वॉज ऑल अबाउट एंग्लो यूएस मॉडल। आई होप यू मस्ट हैव अंडरस्टूड ऑल द कंटेंट्स दैट हैव बीन एक्सप्लेन्ड टू यू। इन द नेक्स्ट वीडियो विल डिस्कस द जैपनीज मॉडल ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस। Thanks for watching the video. Please subscribe my YouTube channel, like the video and share it with your friends. And please give your comments in the comment box about how did you like the video.